भाई कितने यूसी में निकलेगा ये? तो चलिए शुरू करते हैं। अब जॉनी भाई अनबॉक्सिंग करेगा। ऐसी ड्रेस वाली लड़की केवल देखा हो, साला गेम में भी नहीं मिली अभी तक। दीदी के नसीब कितने बड़े बड़े हैं, उछल कर बाहर आ रहे हैं। जॉनी भाई आता ही होगा क्रेट ओपनिंग करने के लिए। पबजी प्लेयर खुश, फ्री फायर प्लेयर खुश। भेज दो तुम भी अपने पबजी लवर दोस्त को।